हाय हेलो फ्रेंड्स, मेरी पिल्स में आपका स्वागत है। आज मैं बेनेड्रल डीआर सिरप के बारे में जानकारी देती हूँ। जानकारी से पहले आपसे विनती है, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, बेनेड्रल डीआर सिरप को ड्राई कॉफ और गले में खराश को ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। फिर से बताएं फ्रेंड्स, बेनेड्रल डीआर सिरप को ड्राई कॉफ और गले में खराश को ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। ये सिरप अल्कोहल फ्री और शुगर फ्री है। ये मेंथोल लेमन फ्लेवर में आता है फ्रेंड्स। बेनाड्रल डीआर सिरप को मैन्युफैक्चर करता है जॉनसन एंड जॉनसन। इसका दाम 100 ml का बॉटल के लिए 93 रुपीस। बेनाड्रल डीआर सिरप में डेक्स्ट्रोमिथारापन हाइड्रोब्रोमाइड इंग्रेडिएंट मिला हुआ है। ये इंग्रेडिएंट सूखी खांसी और गले में खराश को जल्दी ठीक करता है। किसी भी मेडिसिन यूज करने से पहले डॉक्टर का सलाह जरूर लेना चाहिए। इसका डोसेज दिन में अडल्ट्स 3 से 4 बार 10 ml सिरप को लेना चाहिए। बच्चों को 3 से 4 बार 5 ml देना चाहिए फ्रेंड्स। इससे उल्टी, चक्कर आना, थकान आदि साइड इफेक्ट हो सकता है। दोस्तों, बेनाड्रल डीआर सिरप को ड्राई कॉफ और गले में खराश को ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, ये जानकारी आपको अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।